हुई कफ को बाहर निकालेगी। जो लंबे समय से खांसी से गला में कुटकुटी जैसे गला में सैं की आवाज़ होती है, छाती में दर्द होती रहती है, ये सारी समस्या को दूर करेगी। इसके लिए हम लोग चलाते हैं एडवेंट कंपनी की बेस्ट दवा, जो कि आस्थाविन। आस्थाविन का एक एक ढक्कन करके 3 बार दीजिएगा। गुनगुना पानी के साथ किसी भी तरह की टॉन्सिलाइटिस, एलर्जी या छाती जमी हुई कफ बिल्कुल निकाल देगी। और इसके साथ एक और दवाई चलाते हैं, जब कंडीशन आती है टॉन्सिल में सूजन हो या किसी भी तरह की शुरुआती सूजन हो रही है या फिर गले में कुटकुटी हो रही है या टॉन्सिलाइटिस हो गई है, ये सारी समस्या को दूर करेगी। इसके लिए हम लोग देते हैं क्या, काली म्यूड़। काली म्यूड़ का 6x में 6 टेबलेट करके 3 बार गुनगुना पानी के साथ, ये खास करके छाती और टॉन्सिल पे बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। किसी भी तरह की सूजन हो रही है प्राइमरी स्टेज में, वो सारी समस्या को दूर करेगी। छाती में गड़गड़ाहट हो रही है उसको शांत करेगी। खास करके ये बच्चे में